आइए देखते हैं कि ब्लिज़र्ड की क्या हिंदी मीनिंग होती है और ब्लिज़र्ड के सिनोनिम्स क्या क्या हो सकते हैं। अगर ब्लिज़र्ड के हिंदी मीनिंग की बात करें तो होता है बर्फीला तूफान। ब्लिज़र्ड की क्या हिंदी मीनिंग होती है दोस्तों? बर्फीला तूफान। अगर ब्लिज़र्ड के सिनोनिम्स की बात करें तो होते हैं स्नोस्टॉर्म या व्हाइट आउट। ब्लिज़र्ड के क्या सिनोनिम्स होते हैं? स्नोस्टॉर्म या व्हाइट आउट। ए फ्लैट मेरे पास एक एग्जाम्पल है दोस्तों, उस देख लेते हैं। द ब्लिज़र्ड स्ट्रैंडेड मैनी ट्रैवलर्स इन द सिटी। बर्फीले तूफान ने शहर में कई यात्रियों को फंसा दिया। तो देखिए, द ब्लिज़र्ड मतलब बर्फीला तूफान, स्ट्रैंडेड मैनी ट्रैवलर्स मतलब कई यात्रियों को फंसा दिया। तो इस सेंटेंस में ब्लिज़र्ड का मतलब है बर्फीला तूफान। ये था दोस्तों ब्लिज़र्ड के बारे में। ऐसे ही डेली यूज वर्ड्स के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।